إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے اشبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام نوجوان دوستوں بزرگوں اور بھائیوں آج بتاریخ 13 شعبان المعظم 1442 کے مطابق 26 مارچ 2021 عیسوی کے خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں شعبان کے مہینے کی 15 تاریخ کے تعلق سے کچھ باتیں لے کر کے حاضر ہوا ہوں اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو حق بات کہنے سننے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آج کا جو ٹاپک ہے آج کا جو موضوع ہے میں نے یوں ہی نام برائے نام شعبان کا شیطان کے نام سے میں نے اس کو معنون کیا ہے اس موضوع کو موضوع کو اچھی طرح سے آپ سمجھیں اور اس حقیقت کو اپنے ذہن میں اور اپنے دماغ میں بٹھائیں پچھلے خطبہ جمعہ میں نے آپ حضرات کی خدمت میں یہ بات رکھی تھی کہ شعبان کی کیا فضیلت ہے اور کیوں ہے اور بتایا تھا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی جتنے روزے اس مہینے میں رکھتے تھے رمضان کے سوا اور کسی مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھا کرتے تھے اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اپنی امت کو آپ نے 15 کے بعد روزہ رکھنے سے بھی منع فرمایا جو بھی تمہیں روزے رکھنے ہیں وہ 15 تک رکھ لو اس کے بعد تمہیں روزہ تم مت رکھو مطلب یہ کہ کوئی رمضان کے استقبال میں یا رمضان کے اس میں روزہ رکھے لے کہ اگر کوئی پیر اور جمعرات کو روزہ رکھتا ہے تو اس کا حکم الگ دوستو اور بھائیو زندگی بڑی تیزی کے ساتھ یہ دنیا ایک بازار ہے امتحان گاہ ہے ابتلا اور آزمائش کی جگہ ہے اصل ہماری جو منزل بھی نہیں ہماری جو اصل منزل ہے وہ آخرت میں ہے اور وہاں دو ٹھکانے تیسرا کوئی ٹھکانے نہیں ایک وہ ٹھکانہ جو سکھوں سے چین سے آرام سے سکون اور اطمینان سے راحت سے بھرا ہوا ہے اللہ کی نعمتیں ہیں برکتیں ہیں رضا ہے خوشنودیاں ایک ٹھکانہ وہ دوسرا ٹھکانہ وہ ہے جہاں جو اللہ کے غضب کا اور اللہ رب العزت کے غصے کا مظہر ہے جسے ہم دوزخ کہتے ہیں جو مختلف قسم کی آزمائشوں اور عذابوں اور مختلف قسم کی تکلیفوں اور اذیتوں کی جگہ ہے اس دو کے علاوہ کوئی تیسرا ٹھکانہ وہاں پر نہیں ہمارا یہ جو پیغام ہے ہماری یہ جو دعوت ہے اس دنیا کے لیے صرف اتنی حد تک ہے کہ لوگوں اپنے ایمان کو اپنے عقیدے کو اپنے اعمال کو سدھارو بناؤ اور اس طریقے پر بناؤ جس طریقے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بنانے کا حکم دیا ہے اور فرمایا کہ ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک
मेरी उम्मत के लोगों, मैं तुम्हें एक ऐसी वाज़ह शाहराह पर और सीधे रास्ते पर छोड़ के जा रहा हूं जिसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है, जिनकी रातें भी दिन की तरह रोशन है, जहां से कोई हलाक होने वाला ही हलाक हो सकता है, वरना कोई उस शाहराह से भटक नहीं सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात के 17 दिन पहले यह मैसेज, यह रिसाला, यह पैगाम अपनी उम्मत को दिया था कि तरक्तुफीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सक्तु बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नती, मैं तुम्हें तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, जब तक तुम इन दोनों चीजों को पकड़े रहोगे कभी भी गुमराह नहीं हो सकते। और वो दोनों चीजें क्या हैं? किताब अल्लाह, एक अल्लाह की किताब है, और दूसरी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आप मेरी उम्मत का हर शख्स जन्नत में दाखिल होगा सिवाय उसके जो इनकार करे। कालू मन अबा, कहा लोगों ने कि कौन जन्नत में जाने से इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन अताअनी दखल अल जन्नत, जो मेरी पैरवी करेगा, इताअत करेगा, वो जन्नत में दाखिल होगा। व मन असानी फकद अबा, और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने खुद जन्नत में जाने से इनकार किया। रवाह बुखारी, इमाम बुखारी ने इस हदीस को रिवायत किया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वमन युशाकिकिर रसूल मिन बाद मा तबयन लहुल हुदा वयत्तबि' गैर सबीलिल मोमिनीन नुवल्लिही मा तवल्ला वनुस्लिही जहन्नम वसाअत मसीरा, कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करेगा, अजियत पहुंचाएगा, तकलीफ पहुंचाएगा, शक्क मशक्कत तकलीफ देगा, अजियत देगा, कट करेगा, यानी नबी के रास्ते से हटेगा, जाहिर हिदायत वाज़े हो जाने के बाद, मिन बादी मा तबय्यना लहुल हुदा, हुज्जत कायम हो गई उसके सामने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ गई, फरमान आ गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये उस्वा है, ये तरीका है, उसके बावजूद वो उसको नहीं मानता, तो अल्लाह के नबी की अल्लाह के नबी को अजियत पहुंचा रहा, तकलीफ पहुंचा रहा। अल्लाह ताला ने फरमाया वयत्तबि गैर सबीलिल मोमिनीन, मुसलमानों का जो रास्ता, मोमिनों का जो रास्ता है, उस रास्ते से हटकर कोई दूसरे रास्ते पे चलने लगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया नुवल्लिही मा तवल्ला, जिस रास्ते पर उसने खुद को डाला है या खुद वो जा रहा है, हम उसी रास्ते पर उसको छोड़ देंगे, जाओ। वनुस्लिही जहन्नम, और उसी रास्ते से हम उसे जहन्नम में पहुंचाएंगे। वसाअत मसीरा, और जहन्नम कितना बुरा ठिकाना है। दोस्तों और भाइयों, हम आपको कलेजा निकाल कर तो नहीं दिखा सकते, दिल निकाल कर तो नहीं दे सकते, हमारे पास कुछ नहीं, हमारी झोली में या तो रब का कुरान है या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, और ये दोनों भी अपने मिजाज और अपनी तबीयत से हम नहीं समझते, बल्कि ये भी السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان, पहले मुसलमान होने वाले, मुसलमान होने वाले मोमिन होने वाले मुहाजिरीन हैं और अंसार हैं, ये तो जन्नत में जाएंगे ही। والذين تبعوهم بإحسان, वो लोग भी इनके साथ जन्नत में जाएंगे जो इनकी पैरवी करेंगे इखलास के साथ। हम तो वो रास्ता लेकर आपकी खिदमत में बातें हैं जो रास्ता रब ने अपने नबी को और नबी ने अपने सहाबा को बताया और फरमा दिया। क्या फरमाया कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन, ऐ मेरी उम्मत के लोगों सुनो, और इससे पहले जो रिवायत है, नसीहत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यह हदीस बुखारी कहते हैं, इरबाज इब्न सारिया की, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की और फरमाया कि सुनो, मन यश मिनकुम मिन बादी फसयाहदी, सुनो कितनी अजीम हदीस है ये, मेरे बाद जो जिंदा रहेंगे, मेरे बाद जो आने वाले लोग होंगे मेरी उम्मत के, तुम बहुत ज्यादा इख्तलाफ पाओगे लोगों में, फसयरा इख्तलाफन कसीरन, आप क्या समझते हो कि ये जो इख्तलाफात हैं खत्म हो जाएंगे? कभी खत्म नहीं, ये कभी खत्म होने वाले नहीं है।
हम ख़त्म हो जाएंगे, आप ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन ये इख्तिलाफात जो उम्मत मुहम्मदिया में है ये कभी ख़त्म होने वाले, अगर ये ख़त्म हो जाए तो नबी झूठे हो जाएंगे। नबी क्या हो जाएंगे बोलो? झूठे हो जाएंगे। ये ना कोई कहे कि इख्तलाफात खत्म हो जाएंगे, इख्तलाफात रहेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इफ्तरखतिल यहूद अला 71 फिरका, यहूदी 71 फिरकों में बटे। कितने? 71, 71 ग्रुप्स। वफ्तरकत नसारा 72 फिरका, और उनके बाद नसारा आए, क्रिश्चियन 72 फिरकों में बटे। कितने? 72 फिरके, ग्रो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं ستفترق امتي على 73 فرقه كلها في النار الا واحده, और अन करीब मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटे, एक हाथ इन दोनों से आगे रहेगी। कितने फिरकों? 73 फिरके, ग्रुप्स। मेरा ख्याल है अभी उतने ग्रुप्स हैं, पता नहीं कब क़यामत आएगी, चलना है इसको। आप सासर ने फरमाया 73 ग्रुप्स, 73 फिरके होंगे, कुल्लुहा फिन्नार इल्ला वाहिदा, सबके सब दोज़ख में जाएंगे सिवाय एक की। गौर से सुनो, बहुत पार्टी बंदी, गिरोह बंदी, जमात बंदी, तेरी जमात मेरी जमात, तेरी मस्जिद मेरी मस्जिद, ये सब दुनिया में कर लो जितनी भी नाटकबाजियां करनी है, और आपके ऊपर उतना अफसोस तो कम होता है। मुझे तो अफसोस उन पाखंडी मौलवियों पर होता है जो सफेद दाढ़ियां पगड़ियां रखकर फेर कर झूठ बोलते, झूठ बोलते। अल्लाह उन्हें हिदायत दे, अल्लाह झूठ बोले, झूठ बोले। आप मैं चाहता हूं, आप मुझे जानते हैं, आपके बारे में कोई कहे कि मैंने फजल साहब को फलानी औरत के साथ बदकारी करते हुए मैंने देखा है, फजल साहब बेचारे निकलते ही नहीं पलटिए, मिसाल के तौर पर हम जानते हैं यार, हो ही नहीं सकता ऐसा। यानी अब फजल साहब से क्योंकि तुम बदकार हो, तुम जनाकार हो, अब फजल साहब तो हंसेंगी साहब, भैया मैं तो देखा ही नहीं किसी औरत को, गए नहीं, छुए नहीं अपनी बीवी के सिवा किसी, तो अब मैं फजल साहब की नजर में क्या हूंगा? कहेंगे यार ये बहुत बड़ा झूठा है, ये मक्कार, ये अय्यार है, ये सब झूठ बोलता है। फिर उसके बाद कोई बात हमारी उनकी नजर में मोतबर नहीं हो सकती। वो लाख तकवे की बात मैं करूं, लाख रगड़ रगड़ कर मैं काला कर लूं अपनी ये पेशानी, लाख कुरान की हदीस की बात झूठा, चल मानेगा कोई नहीं, माने नहीं माने, हो सकता आप धोखे में आ जाए, लेकिन जिसके साथ के मामला हो रहा है वो मानेगा उसको? तो शर्म आती, हया आती है ऐसे लोगों को कि ये कौन से कैटेगरी के बने हुए मुल्लाने हैं, झूठ बोलते हैं, और अपने बुजुर्गों और अपने खुद साख्ता मौलवियों को तकद्दस और अजमत का रुतबा और मकाम देकर उनकी वकालतें करते हैं, अंधी तकलीद। उनकी तहरीरें मौजूद हैं, उनकी तकरीरें मौजूद हैं, उनकी किताबें मौजूद हैं जो कुफरियात, बकवासात, शिरकियात, बिदात से भरी हैं, लेकिन ये मौलवी देखता नहीं अंदर, वकालत करता है, लोगों को गुमराह कर रहा है, झूठ बोल रहा है। उनके ऊपर भी अफसोस होता है और आप पर भी अफसोस होता है कि आपने जन्नत को इतना आसान समझ लिया है। हमारे एक दोस्त हैं, वो कहते थे, कहा करते हैं कि अक्सर शेख एक घर बनाने के लिए हम पूरी जिंदगी सऊदी अरब में खर्च कर देते हैं, फिर भी गत का घर नहीं बन सकता, यानी आधा किलो सोना भी हम खरीद नहीं सकते पूरी कमाई से, और हम ये सोचते हैं कि चंद सजदों में वो घर हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं
چند سجدوں کے عوض جس کے جس کی اینٹیں ہیرے اور جواہرات اور سونے کی اور جس کے گارے چاندی کے اور جس کی زمینیں زمرد اور مشک اور کستوری مشک اور زعفران کی ہیں, ہم چند ٹکوں کے صدقے اور خیرات کر کر اور چند عمل کر کر کے ہم وہ جنت لینے کی کوشش میں خواب دیکھتے؟ تجربہ خود ہی کر لو یہی پہ دنیا میں کہ تم آدھی ایک کلو اینٹ سونے کی خریدنے کے لیے تم ختم ہو جاؤ, لیکن پھر بھی خرید چند سجدوں سے تم اتنا بڑا محل جس کی وسعتوں کے بارے میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ایک جنتی کو اتنی بڑی جنت ملے گی, اتنا بڑا باغ ملے گا جنت کا کہ ایک تیز رفتار گھوڑ سوار 500 برس چلتا رہے گا, ایک کنارے سے تو دوسرے کنارے تک اس کا باغ ختم نہیں ہوگا. نہیں سمجھ میں, اس باغ کو اس جنت کو اتنی آسانی سے میں نے کہہ دیا, آپ نے مان لیا, انہوں نے کہہ دیا, انہوں نے مان لیا, ایسے بیٹھ کر صرف جہنم پیٹ بھر بھر کر بلا تحقیق بلا تدقیق بلا پڑھے بلا خود دیکھے آپ عمل کر رہے ہو, بھیڑ چال چل رہے ہو, نہیں ایسے جنت نہیں پاؤ. کوشش کرو, خود بھی دیکھو. عقیدہ ایمان میں تقلید اندھی بھی یا ویسے بھی جائز ہے؟ حرام ہے. کیا جس کی تقلید کرتے وہ بھی کہتے ہیں حرام ہے؟ اس لیے آپ کا عقیدہ مکمل قرآن اور حدیث کے مطابق ہونا چاہیے, ویسے ہی جیسے السابقون الاولون حضرات صحابہ کا تھا. نبی کا عقیدہ, نبی نے اپنے صحابہ کو بتایا. میں تو یہ نہیں کہتا تم میرا عقیدہ مانو یا سعودی عرب کا عقیدہ مانو یا فلانے مولانا صاحب کا مانو, نہیں مانو, نہیں. ہم بتاتے یہ ہیں کہ اگر ہماری بات جو ڈنگے کی چوٹ پر بتاتے ہیں, پوری دنیا سن رہی ہے, کوئی بات اگر غلط ہے عقیدے کی ہم تمہارے جوتے سروں پہ اٹھائیں گے, ہمیں بتا دو کہ معراج ربانی تیری یہ بات غلط ہے, بدعقیدگی ہے تیرے اندر, یا تو جو دعوت دیتا ہے اس کے اندر بدعقیدگی ہے, رب کعبہ کی قسم سورج بعد میں نکلے گا یا ڈوبے گا, توبہ ہم اسے پہلے کریں گے, تمہارے جوتے سروں پہ اٹھا کے تمہارے احسان مند ہوں, تم سے لڑیں گے نہیں, فتنہ بازی نہیں کریں گے, بحث نہیں کریں گے. بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ توبہ کرو. یہ 15ویں میں نے کہا موت کا ایک دن معین ہے, وہ جب آئے گی نا, ایک لمحہ نہ ادھر نہ ادھر. آج صبح فجر پڑھ کر قرآن پڑھ کر جیسے ہی بیٹھا, اندر سے عبد الرحمن کی امی نے آواز دیا, دیکھو ڈاکٹر صاحب کا انتقال ہو گیا. ہم نے کہا کون سے ڈاکٹر صاحب, حالانکہ رات کو ہم وہ جانتی تھی کون سے ڈاکٹر صاحب, ہم رات کو ان کے لیے دعائیں کر رہے تھے, گفتگو کر رہے تھے. ہندوستان کی عظیم شخصیت مفتی جماعت اہل حدیث حضرت ڈاکٹر فضل الرحمن صاحب, مدینہ یونیورسٹی سے ڈاکٹریٹ انہوں کی دی, رکن تھے, ممبر تھے رابطہ عالم اسلامی کے, آج صبح ان کا انتقال ہو گیا. انا للہ وانا الیہ راجعون. مالیگاؤں کے شیخ الحدیث تھے جامعہ محمدیہ مالیگاؤں کے, مہاراشٹرا کے لوگ, ایک مہینے سے طبیعت صحیح ہو چکی تھی لیکن پھر اچانک کل نہیں پرسوں بگڑی اور پھر وہ ہاسپٹلائز ہوئے اور آج ان کا انتقال. اس سے 4 دن پہلے ہمارے ایک خاص دوست مخلص دو ڈاکٹر آر کے نور محمد مدراس کے چنئی کی, ان کا انتقال کرونا کی وجہ سے. حیدرآباد اپنی بیٹی کی شادی طے کر کے وہ حیدرآباد کچھ کپڑے شپڑے خریدنے گئے, وہاں سے کرونا لے کے آئے کپڑے کے ساتھ. اپریل میں ان کی بیٹی کی شادی تھی, بیچارے ہسپلائز ہوئے, ایک ہفتے کے اندر اندر ابھی جوان تھے, 50 سال کی عمر کوئی عمر نہیں ہوتی. اللہ کو پیارے ہو گئے. عزیزان گرامی, جب موت آئے گی نا تو یہ نہیں دیکھے گی, تمہارا انتظار نہیں کرے گی. عقل مند مسافر وہ ہوتا ہے جو اسٹیشن پر بیٹھ کر اپنے سامان کو تیار رکھ کر اور مستعد بیٹھا رہتا ہے کہ کب ٹرین آئے گی اور کب بیٹھ کر کے ہم کو نکلنا ہے. احمق ہے وہ مسافر جو اسٹیشنوں کے اوپر دکان لگا کے بیٹھے. سمجھ میں بات آئی؟ اس لیے تیاریاں رکھو. کرونا نے دوبارہ حملہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ اسے دنیا سے ختم فرمائے, لیکن دوبارہ ہماری بدعمالیوں اور ہماری
क्या है अल्लाह का कहर है? अगर अल्लाह का कहर है तो अल्लाह हमें बचाए से कहर, अगर ये वबा है तो अल्लाह से दूर फरमा दे, और अगर ये कोई आलमी साजिश है तो ऐ बारे इलाहा इन साजिश करने वालों के ऊपर इस कोरोना को फेर दे मौला, और उन्हें हिला को बर्बाद करना। ममलका 17, 18, 14 तक पहुंच चुका था, पूरे ममलका में 13, 14, 15, 17, 18 मरीज थे कोरोना। आज के दिन 500 से ऊपर जा रहा है तादाद, 500 से ऊपर जा रहा है फिर दोबारा। और हमारे मुल्कों की तो खैर छोड़ो ही नहीं, वहां तो न जान की कदर, न इंसान की कदर, न किसी की कीमत, न कुछ न कुछ, वहां तो सिर्फ दे कुर्सी दे कुर्सी दे कुर्सी दे कुर्सी, सिर्फ कुर्सी और हुकूमत बस, इसके अलावा तुम क्या हो क्या नहीं हो, जाओ चूल्हे भाड़ में, तुम्हारी कोई हैसियत और वक़ार नहीं। ऐसे माहौल में, ऐसे सिचुएशन में, ऐसी दुनिया में, मेरे अजीजों मेरे भाइयों, मैं आपसे सिर्फ एक दरख्वास्त करता हूं, और वो दरख्वास्त यह है कि अपने ईमान और अमल को सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के मुताबिक करो, तहकीक करो, सवाल करो, पूछो, यह सबसे बड़ा इलाज है, पूछो, तहकीक करो, ये क्या है वो क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-कय्यस मन दाना नफ्सहु, अकलमंद वो है जो हमेशा अपने नफ्स का मुहासबा करता है, हमेशा अपने नफ्स का मुहासबा करता है, और अहमक आदमी वो है जो नफसानी ख्वाहिशात के पीछे खुद को लगा देता है, और जो नफ्स उसका कहता है वही करता रहता है, वो बेवकूफ है, अहमक है। अकलमंद वो है जो हमेशा हर अमल में मुहासबे नफ्स करता रहता है, अब क्या होने वाला, अब क्या होने वाला है। अजीजाने गिरामी, ये 15 शाबान मैंने पिछले हफ्ते में बताया था खुद भेजवा, इसकी सिर्फ ये हकीकत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी फजीलत ये है कि पूरे शाबान में ज्यादा से ज्यादा रोजा रखते थे। अल्लाह के नबी का हुक्म भी नहीं कि तुम 15 शाबान को रोजा रखो, ना आपसे साबित। इस रात जो लोग हमारे मुल्कों के अंदर इबादत और बंदगी करते कसरत के साथ, मैं ये नहीं कहता कि उनके पास रिवायात नहीं है, उनके पास भी रिवायात है, उनके पास भी मुफस्सिरीन के अक़वाल हैं, लेकिन एक बात क्लियर कट मिंबरे रसूल से मैं आपको बता रहा हूं कि वो सारी की सारी बातें बेबुनियाद और बेसनद हैं। सनद भी है तो वो सारे ज़ईफ हैं या गड़ी भी हैं या मौजू हैं, बस इसमें भी शैतान घुसता है, औज़ु बिल्लाह। तो ये शाबान का ये महीना बस इतनी हद तक अफजल है, इसके अलावा इसमें जो कुछ भी शैतानियत होती है इस महीने में, और हमारे मुल्कों के अंदर बिलखसूस बर्रे सगीर में, हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में, श्रीलंका में, भूटान में, सिक्किम में, जो मुसलमान जा भी रहते हैं, जो कुछ समझते हैं, सड़कों के ऊपर रात को पेट्रोमैक्स लेकर लाइटें लेकर कब्रिस्तान सजाए जाएंगे, नौजवान पट्टियां बात कर या रसूल अल्लाह या गौस या फलाने के, रोडों के ऊपर तीन तीन चार चार सवारियां ढल ढल मोटरसाइकिलें दौड़ाएंगे, रात भर बदतमीजी, कहीं भी कोई आग लग गई किसी दुश्मन ने, बिलखसूस हिंदुस्तान वगैरह में, तो फिर तो खून की नदियां बहें, यही होता है, पटाखे, रोशनियां और हलवे और मांडे और मौलवी के नियाज और फातह, और ये अकीदा बताया जाता है मौलवी गले फाड़ फाड़ कर, अल्लाह इन मौलवियों के हिदायत अता फरमाए, भाई यही कह सकते हैं अल्लाह इन्हें हिदायत अता फरमाए, लेकिन आपको भी अल्लाह हिदायत अता फरमाए, आपको भी अल्लाह समझ अता फरमाए। मेरी आवाज सुनने वालों, अल्लाह के लिए सुनो, अल्लाह के लिए इस सबसे दरख्वास्त, कि सबको अल्लाह तबारक व तआला 15 शाबान की रात को माफ करता है सिवाय दो के, एक शरीफ होता है, एक दूसरा जो मुशाहिन होता है, अब नबा में अल्बानी ने इसे हसन कर दिया था, लेकिन अगर हम तो हमारे अल्लाह के नबी ने तो कोई कितने का शाबान की जिंदगी में गुजरे,
के नबी ने हलवे बनाए, माढ़े बनाए, मुर्दों की ईद कहलवाया इसको कि या ले शबे बरात का लफ्ज कहा, ये शबे बरात आई कहां से, ये तो अरबी का लफ्ज भी नहीं। 15 शाबान को जो शबे बरात के नाम पर नवाफिल अदा किए जाते हैं, रात जागे जाते हैं, मौलवी चिल्लाता है, चीखता है, हलवों के और माढ़े बनाए जाते हैं, कहते हैं रूहें आती हैं कब्रों से निकल निकल करके, रूहें आती हैं और दरवाजों पे खड़ी रहती हैं, तो जिन घर पके हैं और जिन घर माढ़े नियाज होती है तो खुश खुश होकर वो चले जाते हैं। जैसे बयान करता है ये कुफ्र है, यह अकीदा रखना कि मरने के बाद दोबारा रूह इस दुनिया के अंदर आती है, यह काफिरों का अकीदा है, यह मोमिनों का अकीदा नहीं है। मोमिन का अकीदा यह है कि जब रूह किस्म से निकलती है तो दो किस्म की रूह होती है, गंदी होती है, नापाक और नजिस मुशरिक रूह होती है, या तो पाकीजा रूह होती है, तो या तो जो गंदी और नापाक रूह होती है उसे सिज्जील के अंदर कैद कर दिया जाता है, और जो पाकीजा होती है उसे इल्लियीन में नोट कर दिया जाता है, वहां से दोबारा रूहें दुनिया के अंदर। इतने भी शहीद बाबा आ रहे हैं, मजारों के अंदर देख रहे हैं, लेटर पढ़ रहे हैं, खत पढ़ रहे हैं, सिर्फ अल्लाह का नाम हमको तुमको धोखा देने के लिए लेते, या इनके मौलवियों ने धोखा देने के लिए रखा है। ये काफिरों से भी बदतर अकीदे हैं, काफिरों से भी बदतर, मुशरिकों से भी बदतर अकीदे हैं। कितना काफी लगता है कि हमारे मुर्दे आ रहे हैं, उनके मुर्दे जा रहे हैं, मुर्दा बैठा हुआ है, वो वहां फलाने की रूह भटक रही है, आत्मा भटक रही है, फलाना भटक रहा, फलाना भटक रहा, समझ में बात आई कि नहीं आई? इसलिए अपने घरों के ऊपर अभी कल नहीं परसों 15 शाबान सब टेलीफोन कर करके करो, खबरदार घरों से बाहर निकलना, और कोई नियाज फातिहा नहीं, मुल्ला आए डंडा लेके बैठो, वही सबसे बड़ा बदरू है, वही बदरू है, उसी को निकाल करके बाहर करो मुल्ली मुल्ला। बात समझ में आई कि नहीं आई? तौबा करो अल्लाह ताला से, तौबा करो, तौबा करो, कोरोना समेट रहा सब, अच्छे अच्छे जा रहे हैं, उलमा उठते जा रहे हैं, अवाम भी कितने अल्लाह को प्यारे होते जा रहे हैं, जहल शिर्क और बिदात में डेरा डाला हुआ है। इन दाढ़ियों के ऊपर धोखा न खाओ, इन जुब्बों और पगड़ियों के ऊपर धोखा न खाओ, अल्लाह का दीन वाज़ेह है, रब के कुरान में है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में। न नबी ने 15 शाबान मनाई, न हलवे माठे, न कुछ किए, और सहाबा, सहाबा जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया नबी को भी मुखालफत करे और गैर मोमिनों के रास्तों को अपनाए। मोमिनीन कौन थे? ये आजकल के पिद्दी पिद्दी मौलवी अपनी अपनी जमातों के जिन्होंने बनाए, हमारी जमात के मौलाना हैं, हमारी जमात के हजरत हैं, हमारी जमात मद्दसिल लहू हैं, हमारी जमात के शेखुल हसीन इस्लाम मोमिनीन हैं, हमारी जमात के फाउंडर मोमिनीन हैं, वो मोमिनों के सरबराह, वो अमीरुल मोमिनीन हैं, वो बुलाएं मोमिन, इसके हसब नसब का पता नहीं, जाहिल चपट, ये अमीरुल मोमिनीन बना फिर रहा है। मोमिनीन कौन है? ये कुरान नबी के जमाने में उतरा, जरा अपने दिमाग की खिड़कियां खोलो, कब कब कहां उतरा ये कुरान? कुरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरा, और मुखातब कौन थे जब कुरान उतरा? तो किससे खिताब था बोलो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको बतलाते थे? सहाबा को बतलाते थे। सहाबा ये सबसे पहले मोमिनीन है, सहाबा बोलो ये सबसे पहले मोमिनीन है, और अल्लाह ने फरमाया इनका रास्ता छोड़कर कोई और रास्ता अपनाएगा तो कहां जाएगा वो? नवल्लही मा तवल्ला व नुस्लही जहन्नम, जहन्नम में गिर गए। सहाबा 100 बरस तक जिंदा रहे, एक सहाबी थे उनकी उम्र 110 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ, आखिरी सहाबी 110 हिजरी, ना शाबान की ये 15 आती थी ना हलवे बनी, ना माठे बनी, ना मुर्दों को पुलाया गया, ना कब्रिस्तान सजाए गए, ना कोई चिरागा हुए, ना कोई फुलझड़ियां छोड़ी गई, ना कोई पटाखे, ना कोई जश्न, ना कोई जुलूस, ना कोई तकरीर, ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ। वो मोमिन उनका रास्ता था, जो ये रास्ते छोड़कर ये रास्ते अपनाएगा शयातीन की, वो उनके साथ जहन्नम में जाएगा। याद, बात समझ में आई? और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी मैं वजाहत कर दूं,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरे बाद बहुत ज्यादा इख्तलाफात देखोगे, 73 फिरके होंगे। कितने? 73 फिरके मेरी उम्मत, सब जहन्नम में सिवाय। कालू वमा हिया या रसूलल्लाह, वो फिरके नाजिया क्या है? जो जन्नती है, जो निजात पाने वाला गिरोह है, निजात पाने वाली जमात है अल्लाह के रसूल, वो कौन सी जमात है? सुनो, तुम्हारी हमारी अल्लानी फलानी जमात तुमने बनाई है ना, कुछ भी बमक लो, कुछ भी कह लो, अपने आगे जन्नतुल फिरदौस सब कुछ लगा लो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब पूछा गया तो आपने फरमाया, मा अना अलैहि व असहाबी, जिस दीन और जिस अकीदे सहाबा हैं वही जमात निजात पाने वाली है, वही गिरोह जन्नत में जाने वाला है। उस गिरोह में से उस गिरोह की दबाव और पैरवी करो, हम आपको उस गिरोह की तरफ दावत देते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरी सुन्नत लाजिम पकड़ो, व सुन्नत अल खुलफा अर राशिदीन अल महदीयीन, हिदायत याफ्ता खुलफा अर राशिदीन जो उनकी وإياكم ومحدثات الأمور، اور خبردار خبردار ہمارے لائے اس دین میں وہ بدعت ہے، كل ضلالة في النار، आपसे दरखास्त है कि अपनी आंखों को खोलो। कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह भी बताई कि लो बादिरू बिल अमल, जो नेक अमल के करने में कबल इसके कि रात की तारीखियों से ज्यादा फितर तुम्हारे ऊपर आते रहें, कि आदमी सुबह करेगा ईमान की हालत में लेकिन शाम होगी तो वह काफिर होगा। वयुमसी काफिरन वयुस्बिहु मुमिनन, कि जो दीन को फर्क करते, इसलिए ऐसे लोगों से बचो, तौबा करो। और 15 शाबान की ना कोई इबादत है ना कोई बंदगी है, ये फट्टे और ये घड़ियां और ये हलवे ये मार, सुनो और हो गई। अब आओ बताओ, हाँ है शैतान, यहां शैतान छुपा हुआ इसके टक्कर सवाल। इसके लिए जैसे रजब के अंदर मैंने कहा था कि वहां गढ़ी गई रिवायतें, और हजरत जाफर सादिक का नाम लेकर हजरत अमीर मुआविया की मैयत पर मिठाइयां बांटी गई, खुशियां मनाए गए और खाए गए, जिसका ताल्लुक इमाम जाफर सादिक से था ही नहीं, कुछ भी नहीं था। सिर्फ ये था कि जाफर सादिक जो थे वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताज थे, इसलिए जालिमों ने, यहूदियों ने, यहूदियों के चूजों ने परवरदा राफिज़ इमाम अबू हनीफा के नाम पर हनफियों में कि उस्ताद ने किया है, उस्ताद का मामला है, तो शागिर्द अल्लाह शागिर्दों के शागिर्द टूट पड़ेंगे। इसलिए उन्होंने हिंदुस्तान पर सगीर वगैरह में रजब के कूटे जारी कर दिए और हनफियों ने इसे अपने सरों के ऊपर रख लिया, और आज भी हो रहा है। ऐसे ही शाबान के अंदर ना कोई इबादत है ना कोई बंदगी है ना कुछ, लेकिन यहूदियों का एक अकीदा है, और वो अकीदा क्या है कि 15 शाबान को हजरत इमाम मोहम्मद अल गाइब पैदा हुए और इराक के गार में जाकर के छुप गए, इराक के गार में छुप गए, कुरान के 40 पारे थे, 10 पारे लेकर के वो अंदर गायब हैं। चुनाचे जब 15 शाबान आती है तारीख की, इराक वहां बर्शियां डालते हैं, रोशनियां करते हैं,
करते हैं, उनका बर्थडे मनाते हैं, हलवे पकाते हैं, मांडे खाते हैं, सब कुछ करते हैं, नियाज और फातिहे करते हैं और जश्न मनाते हैं। और जिसका इंतजार कर रहे हैं उसको बुलाते हैं, आ जाओ हमारे ऊपर, अभी इन सुन्नियों को खत्म करेंगे। फिर तबर्रे, शबे बरात, बरात वाली रात। बरात किसको कहते हैं? बरात कहते हैं इजहार बेजारी करना। किससे इजहार बेजारी आज की रात हो रही है? इजहार बेजारी हजरत सैयदना अबू, इजहार बेजारी हजरत सैयदना उमर, उमर फारूक आजम से गालियां देते हैं सैयदना उस्मान गनी। हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक वर्चस्व ये कह रहा है और हिंदुस्तान की आजादी का नाजायज फायदा उठा रहा है, अल्लाह ताला उसे नापाक को खत्म करेगा, हम क्या करें। बहरहाल वो कुरान करीम के बारे में ये आयतें हिंदुस्तान के अंदर टेररिस्ट को जन्म देती हैं, टेररिज्म फैलाती हैं, आदमी को, मौलवियों को, सब मुसलमानों को टेररिस्ट बनाती हैं। इन आयतों को कुरान करीम से निकाल दिया जाए, बारे इलाहा उसे इस दुनिया से निकाल दे मौला, अल्लाह उसे जहन्नम में डाल दे खबीस को। अल्लाह ताला तू ही उसका, तू ही तेरे हवाले है वो, बस तू जो चाहे सजा दे दे, हम तुझे क्या रिक्वेस्ट करें। तू जानता है जो तेरे कुरान की आयतों को निकालने की बात कर रहा है, अल्लाह उसे तू इस कायनात से निकाल दे मौला, आमीन या रब्बा। तो ऐसे लोग हैं ये राफिज़ी शिया खबीस, ये राफिज़ी शिया है खबीस, अल्लाह ताला इसे गारत करे, इस नाबकार को अल्लाह ताला, बोलो आमीन। अजीजाने ग्रामी, ऐसे शयातीन पैदा हैं मौजूद हैं और होते रहेंगे। हमें चाहिए कि हम होश के नाक लें, समझें अपने इस दीन को, जन्नत में जाना है तो अपने दीन को समझो, मेहनत करो इसके लिए, जिद्दोजहद करो, तालीम हासिल करो, कोशिश करो, तब जन्नत में जाओगे। ऐसे ही उन्होंने कह दिया, उन्होंने कौवा कान लिया उसी के पीछे दौड़ गए, ऐसे अल्लाह के रसूल और सहाबा के रास्तों पर चलने वाला बनाए, उनके मन पर चलने वाला बनाए, अल्लाह ताला हम रास्तों में जिहाद बनाए, अल्लाह बढ़ते हुए कोरोना की बीमारियों को इस दुनिया से नीस्त नाबूद फरमाए, अल्लाह अपने बंदों की हिफाजत फरमाए, अल्लाह जालिमों को अपना कर्ज नाज़िल फरमा, अल्लाह जो जालिमों को पहला फरमा मौला, अल्लाह जो इस्लाम और मुसलमानों को उन्हें नीस्त नाबूद फरमा दे मौला, अल्लाह तो उन्हें नीस्त नाबूद फरमा दे मौला, अल्लाह उम्मत को गुमराह करने वालों को हिदायत अता फरमा मौला, अल्लाह अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा मौला, अल्लाह उम्मत मोहम्मदिया की हिफाजत फरमा मौला, अल्लाह शयातीन के मकरो फरेब और शयातीन के मकरो फरेब और उसके तजल से हम सब की हिफाजत फरमा मौला, हमारे आने वाली नस्लों की हिफाजत फरमा मौला, अल्लाह हमें शिर्क से, बिदात से, खुराफात से, अल्लाह हमको और हमारी आल औलाद को अल्लाह महफूज फरमा मौला, अल्लाह हमारे हम में जो बीमार हैं उन्हें शफा अली अता फरमा, हम में जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, हम में जो गरीब हैं वो मिस्कीन अल्लाह उनकी गुरबत और मस्करत को दूर फरमा मौला, अल्लाह जो हमें मालदार हैं अल्लाह उनकी रोजियों पर बरकत अता फरमा मौला, अल्लाह उन्हें अल्लाह की राह में खर्च करने वाला बना मौला, अल्लाह उनके आल औलाद की हिफाजत फरमा मौला, अल्लाह इस दुनिया को अमन और राहत अता फरमा मौला, अल्लाह दुनिया के अंदर राहत अता फरमा मौला, الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بعد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وذكر الله